फाइनली आज है 29 दिसंबर। तो आज मेरा सुबह से 5 बजे से लेके रात को 10:30 तक 12 बजे तक का मैं ये जो हमने किया वो मैं इसी पे रिकॉर्ड करके अपलोड कर दूंगा आज। मुझे पता है कि साउंड थोड़ा सा स्लो इसमें रिकॉर्ड हो रहा है। साउंड रिकॉर्ड तो नहीं हो रहा, मेरे धीमी थोड़ा सा बोल रहे हैं, तो थोड़ा सा कम्प्रोमाइज़ करें फिर सही हो जाएगा। सही कोशिश करेगा कि अब थोड़ा सा लाउडली बोलने के लिए। फाइनली मैं सो के उठ रहा हूँ। आज हो गया 29 दिसंबर। टाइम की बात करें तो 5:37 हो रहा है सुबह का। मैं जल्दी से उठ जाता हूँ, उसके बाद जो है सुबह नित्य क्रिया मैं उसमें लग जाता हूँ। मैं अब उठ रहा हूँ तो ये मैंने उठ गया। जल्दी से पानी वानी पी के मैं जाऊँगा रनिंग करने के लिए। फाइनली मैं पानी वानी पी लिया। हम अब मैं जाऊँ फ्रेश होने के लिए बाथरूम। अब मैं जाऊँ बाथरूम। टाइम की बात करें तो 5:50। ओह मैं जा रहा हूँ रनिंग करने के लिए। जो तो मैंने पहन लिया है। और टाइम की बात करें तो 6:08 हो रहा है। मैं जा रहा हूँ रनिंग करने के लिए। ठीक, मैं जा रहा हूँ रनिंग करने के लिए। ये अब मैं जा रहा हूँ रनिंग करने के लिए। टाइम की बात कर 6:10। मैं जा रहा हूँ रनिंग करने के लिए। मैं रोज़ के यहाँ से रनिंग अपना स्टार्ट करता हूँ। आज मैं करूँगा। मैंने पटना किया, अब मैं दौड़ रहा हूँ। फाइनली मैं भी दौड़ रहा हूँ ITI के रोड पे। फाइनली मैं अभी आ गया कुंवर सिंह चौक पे। अब यहीं से टर्न लेके ITI में एंट्री करूँगा।
फाइनली मैं भी दौड़ रहा हूँ आईटीआई के ग्राउंड में। फाइनली मैं अपना दौड़ कंप्लीट करता हूँ यहीं पे। टाइम की बात करें तो 6:05 हो रहा है। अब मैं धीरे धीरे बढ़ूँ अपने रूम की ओर। फाइनली मेरा दौड़ कंप्लीट हो गया। मैं अब जा रहा हूँ अपने रूम की ओर। टाइम के बाद 6:24 हो रहा है। मैं अब धीरे धीरे जा रहा हूँ अपने रूम पे। रूम पे जाने के बाद जो मेरा है नित्य क्रिया उसमें मैं लग जाऊँगा। खाना पीना बना के फिर मैं जाऊँगा लाइब्रेरी। मैं अब जा रहा हूँ अपने रूम की ओर। फाइनली मैं वो पॉइंट पे आ गया हूँ जहाँ से मैं पर डे का रनिंग स्टार्ट करता हूँ। आज तो हो गया 28 या 29 दिसंबर। मेरा कोशिश रहेगी हम थोड़ा सा लाउडली बोले जो कि सही से आवाज़ रिकॉर्ड हो इस फ़ोन में। हम भी जानते हैं कि मेरा साउंड आता है थोड़ा सा धीमी नहीं तेरी हम बोलते धीरे रिकॉर्ड होता है। मैं अब जा रहा हूँ अपने रूम पे। फाइनली मैं जा रहा हूँ अपने रूम पे। रैम पैक और गया मैं अपने रूम पे। मैं आ गया अपने रूम पे। समय की बात करें तो 6:33। जल्दी से बर्तन धोएंगे। बर्तन साफ करने के बाद फिर रूम की सफाई, सब खाना बना के लाऊंगा या ला के खाना बनाऊंगा। मैं अब चाड़ू सफाई। फाइनली मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी। टाइम की बात कर ले तो 10:26। आज बहुत ज़्यादा लेट हो गया, 7 घंटा। मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी। खाना पीना खा लिए थे, जा रहा हूँ लाइब्रेरी। वो साके फाइनली मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी। टाइम तो लमसम 10:30 हो रहा है। फाइनली मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी। टाइम हो रहा 10:45। ये कितना 44 हो रहा है। अभी अपना ईयरफोन रूम में पर आ गया था तो वापस पूरा लेकर आने के लिए तो लेकर आया था। उनसे लेके मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी। अभी मैं आईटीआई ग्राउंड में सब आ गया हूँ। सब क्या आईटीआई ग्राउंड में भी आ गया हूँ। तो कौन था लाइब्रेरी मेरा, तो मैं जा रहा हूँ वहीं पे। फाइनली मैं आ गया आईटीआई की लाइब्रेरी। आ गया लाइब्रेरी।
तो बीपीएससी थ्रू आया होगा। फाइनली मेरा कौन सी होता है फाइनली मेरा लाइब्रेरी कंप्लीट हो गया है। अब मैं अब जा रहा हूँ अपने रूम की ओर। टाइम की बात कर ले तो अभी हो रहा है टाइम 4:43 है। 4:30 बजे तक कंप्लीट हो गया था मेरा लाइब्रेरी। अब हम जा रहे हैं अपने रूम की ओर। फाइनली मैं आ गया अपने रूम पे। मैं आ गया अपने रूम पे। ये मैं बैग अपना रख देता हूँ। टाइम की बात करें तो 4:52। फाइनली आज हो गया 29 दिसंबर। आज तो मैंने लाइब्रेरी गए थे, लाइब्रेरी में फिर मैंने पढ़ाई किया। लाइब्रेरी से पढ़ाई करने के बाद फिर अपने रूम पे आया था। रूम पे आने के बाद तो फिर मैं यूट्यूब पे थोड़ा सा आ गया था। यूट्यूब पे आने के बाद सर्च मैंने फिर पढ़ाई स्टार्ट किया और 10 बजे तक मैंने पढ़ाई किया। अभी टाइम का बात कर ले तो 10:35 हो रहा है। कल का वीडियो अपलोड नहीं किए थे तो आज अपलोड में लगा दिए थे क्योंकि सुबह में लाइट नहीं था। तो हम लाइब्रेरी चले गए थे, लाइब्रेरी में भी वो नहीं कर पाए थे। तो अभी मैं कर देता हूँ और मैं जाऊँगा खाना खाने के लिए। मैं फिर खाना खाऊंगा फिर मैं सो जाऊंगा। थैंक यू। आज के लिए यही था। आज लाइब्रेरी में गए थे, लाइब्रेरी में और जो वहाँ का अधिकारी उनसे भी बात हुआ था। उनको बोले सर कुछ और भी टाइम बढ़ाइए लाइब्रेरी का। तो वो तो बोला कि लाइब्रेरी का टाइम तो है 10 बजे से लेके 5 बजे तक। तो बोले सर और नहीं बढ़ सकता? बोला नहीं। ये सब बात की उन लोग से। फाइनली अब मैं जा रहा हूँ, मैं खाना पीना खाऊंगा। खाना फिर गर्म कर लेता हूँ मैं। खाना पीना खा के फिर वीडियो आज का अपलोड करके लमसम मैं 12 बजे तक सो जाऊँगा। 12 बजे सोएंगे फिर 5:30 बजे उठना भी है मैं। थैंक यू। मैं जा रहा हूँ खाना खाने के लिए।